कोई अगर मुझसे पूछे ना कि एक चीज जो तुम दोबारा पाना चाहती हो, तो मेरा बिना सोचे एक ही जवाब होगा, बचपन लौटा दो यार। क्योंकि वो एक बचपन का जमाना था जिसमें खुशियों का खजाना था। चाहत चांद को पाने की थी पर दिल तितली का दीवाना था। खबर ना थी कुछ सुबह की न शाम का ठिकाना था। थक कर आना स्कूल से पर खेलने जरूर जाना था। माँ की कहानी परियों का फसाना था। बारिश में कागज की नाव थी, हर मौसम सुहाना था। रोने की कोई वजह नहीं थी, ना हंसने का